तो दोस्तों कैसे हो? जय श्री राम, जय बटुकनाथ। आशा करता हूँ आप लोग ठीक ही होंगे। और आज मैं आया हूँ कहाँ? आज नगर रामपुरा के गायत्री मंदिर में एक आयोजन है। आज ब्लॉक प्रमुख जी आ रहे हैं और यहाँ बहुत बड़ा माता गायत्री का आयोजन है, पूजन है, हवन है। आज हम आपको लेकर आए हैं नगर रामपुरा के झंडा चौराहा पर गायत्री माता का मंदिर, हनुमान जी का मंदिर बना हुआ है। वहाँ पर आज गायत्री अनुष्ठान हो रहा है। हम आपको लेकर चलते। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं ये वीडियो कैसा लगा। ये भी हमारे साथ खड़ी हुए है। कैसा लग रहा है आपको? अच्छा लग रहा है हमको। अच्छा लग रहा है कि ये देखो खड़ा हो रहा है। ये देखो कैसा लग रहा है आपको? अच्छा लग रहा है इसे भी। अब हम आपको लेकर चलेंगे। जय श्री राम, जय बटुकनाथ। ये देखिए दोस्तों, हनुमान जी महाराज का मंदिर है। हेलो दोस्तों, कैसे हो? ये आपका कार्तिक पंडित फिर से आ गया एक नया वीडियो लेकर। ये माता गायत्री का मंदिर नगर रामपुरा में है। किस जगह? झंडा चौराहा। नगर रामपुरा में माता गायत्री का मंदिर नहीं था तो हरिद्वार समिति कमेटी ने नगर रामपुरा में माता गायत्री का मंदिर और माता गायत्री की प्राण प्रतिष्ठा हुई, माता गायत्री विराजमान हुई। तो इस मौके के अवसर पर आज ब्लॉक प्रमुख श्री माननीय अजीत सिंह सेंगर आज पधारेंगे और माता गायत्री का पूजन अनुष्ठान करेंगे और सभी हरिद्वार शांति कुंज हरिद्वार की कमेटी जो बैठी हुई है, सभी लोग उनसे मुलाकात करेंगे, उनका स्वागत करेंगे और वो संदेश देंगे कुछ सहयोग का और कुछ सहयोग भी करेंगे। और ये भव्य माता गायत्री का मंदिर नगर रामपुरा में झंडा चौराहा पर स्थित है। और माता गायत्री कोई साधारण देवी नहीं है, 4 वेदों की माता हैं और वेदों की जननी है माता गायत्री। तो दोस्तों, इसी अवसर पर नगर रामपुरा के जो शांति कुंज हरिद्वार से जुड़े हुए हैं वो इस समय मौजूद हैं और माता गायत्री का आयोजन भव्य रूप से होगा। और कुछ ही क्षणों में ब्लॉक प्रमुख जी पधारेंगे और माता गायत्री का पूजन करेंगे। और ये माता गायत्री का मंदिर नया विनिर्माण हुआ है। वीडियो को एंड तक देखें, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब ना किया हो तो अवश्य कर लें। और ये आपका कार्तिक दोस्तों हमारे साथ है नगर रामपुरा के प्रभार जी हैं, तो इनसे हम कुछ बात करेंगे। तो ये गायत्री माता का जो ये भव्य आयोजन हो रहा है, किस उपलक्ष्य में हो रहा है? ये हम अच्छा हरिद्वार संवर्धन और कुरीति उन्मूलन 7 जो है उनके जो है वो सूत्र है, उन्हीं आधार पर ये कार्यक्रम है। योगी जी का, मोदी जी का, गुरुदेव के सूत्र है। उसी संबंध में हमारी चर्चा ब्लॉक प्रमुख से हो रही है कि हरिद्वार संवर्धन कैसे करें, उसमें हम सहयोग कैसे करें गायत्री परिवार का, ब्लॉक में वो पेड़ बांटेंगे तो कैसे सहयोग होगा उनका। ये सब विचारों पर चर्चा करके उनका सम्मान व्यापार मंडल की ओर से, गायत्री परिवार की ओर से हार्दिक अभिनंदन, वंदन और उनका नमन। जी लाला जी का बहुत बहुत धन्यवाद, इन्होंने इतना टाइम दिया। तो आज माता गायत्री का आयोजन भव्य आयोजन है और हम आपको और भी आगे दिखाएंगे। हमारे साथ बने रहिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, आपका समय हुआ पूरा और ये माननीय श्री अजीत सिंह सेंगर ब्लॉक प्रमुख जी पधार चुके हैं और अब ये माता गायत्री का पूजन करेंगे, विधिवत अनुष्ठान करेंगे। तो हमारे साथ ऐसे ही बने रहें और आप लोग देख ही रहे हैं ये बटुक केडी चैनल के माध्यम से घर बैठे प्रत्येक मंदिर प्रत्येक मंदिरों का वीडियो आता रहेगा। और दोस्तों, ये ब्लॉक प्रमुख जी के साथ
कई लोग भी आए हुए हैं, उनका भी स्वागत होगा, वो भी पूजन में शामिल होंगे, जैसे कि केटी चितौरा जी और भी लोग हैं, पवन सिरोटिया जी नगर रामपुरा के ही हैं। और ऐसे हमारे साथ बने रहिएगा। और भी लोग अजीत सिंह सेंगर जी के साथ आए हैं और भव्य माता गायत्री का पूजन हुआ। माता गायत्री का मंत्र ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ये कोई साधारण मंत्र नहीं है दोस्तों। माता गायत्री का मंत्र ये मोक्षदायिनी मंत्र है, सर्वोपरि है। त्रिकाल संध्या करने में भी इस मंत्र का उपयोग किया जाता है। कोई ये साधारण मंत्र नहीं है दोस्तों। और माता गायत्री कोई साधारण देवी नहीं है, आदिशक्ति वेदों की जननी है, वेदों को प्रकट। ये सभी लोग रामपुरा के नगरवासी माता गायत्री के मंदिर पर सभी लोग विराजमान हैं। ब्लॉक प्रमुख अजीत सिंह सेंगर, ये हमारे पत्रकार साहब पवन सिरोटिया जी हैं। दोस्तों इस समय अब चल रहा है माल्यार्पण का आयोजन। तो केटी चितौरा जी ने ब्लॉक प्रमुख जी को माल्यार्पण किया, स्वागत किया उनका। और रामपुरा के और भी लोग भव्य तरीके से स्वागत कर रहे हैं। ये अनुज सोनी जी हैं जो कि ब्लॉक प्रमुख जी का माल्यार्पण करके उनका स्वागत किया। और भी हरिद्वार समिति की कमेटी ने भी इनका माल्यार्पण करके स्वागत किया। और ये लाला जी हैं, तो इन्होंने कुछ माता गायत्री के बारे में बताया, मंदिर के बारे में बताया और नगर रामपुरा के लोगों से मुलाकात करवाई। और ब्लॉक प्रमुख जी बहुत ही प्रशंसनीय, यशस्वी, असहाय लोगों को सहारा देने वाले ब्लॉक प्रमुख जी का नगर रामपुरा वासियों ने और शांति कुंज हरिद्वार से जुड़े हुए सभी लोगों ने उनका भव्य तरीके से माल्यार्पण किया, स्वागत किया। और अब समय आने वाला है, अब ब्लॉक प्रमुख जी सभी लोगों से मुलाकात करके आज्ञा लेंगे जाने के लिए। तो अब ब्लॉक प्रमुख जी खड़े होने वाले हैं और ब्लॉक प्रमुख जी गुप्ता जी, सिरोटिया जी और भी रामपुरा के नगरवासियों से उन्होंने प्रणाम किया। अब वो जा रहे हैं। ऐसे ही देखते रहें बटुक केडी चैनल। जय हिंद, जय श्री राम, जय बटुक।